अगर आपके पास भी है कैंट का पुराने मॉडल का आरओ वाटर प्यूरिफायर, मेरे केस में आप देख सकते हैं कैंट ग्रैंड प्लस है, 10 साल पुराना है। और इसमें जो है वक्त बे वक्त जो है वीप की प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है और हर बार आपको लगता है कि आपका आरओ वाटर प्यूरिफायर जो है अब एक सर्विस मांग रहा है। आप सर्विसमैन को बुलाते हैं, 6 महीने कुछ ठीक चलता है, मगर उसके बाद फिर बजना शुरू हो जाता है और फिर आप किसी आरओ सर्विसमैन को बुला रहे हैं और बार बार ठीक करवा रहे हैं और ये प्रॉब्लम जा नहीं रही है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा असल में ये प्रॉब्लम किस वजह से आती है, इसको सॉल्व करेंगे। इस वाले मॉडल में भी ये प्रॉब्लम है, मेरे पास ये आया है और इसकी जो है साथ साथ हम सर्विस भी करेंगे और आपको जो है इसको पूरा रिस्टोर करके बिल्कुल नया जैसा बना के दिखाऊंगा। तो टाइम वेस्ट के बगैर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मगर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो ये वाला जो आरओ वाटर प्यूरिफायर है बेसिकली मेरा नहीं है, ये मेरे एक ऑफिस कलीग का है। उसने इसे 10 साल यूज किया है, काफी बार सर्विस करवाई, काफी बार परेशान रहा है इससे। वक्त बे वक्त जो है बीप करना स्टार्ट कर देता था। उसने काफी पैसे खराब किए हैं इसकी सर्विस में, काफी महंगी सर्विस पड़ती थी। फाइनली 10 साल यूज करने के बाद जो है आप अगर अंदर देख पाए, इसकी जो लास्ट सर्विस हुई है वो आप देख पाए यहाँ पे 24/12/2021 में हुई है। 2022 तक उसने यूज किया है और पिछले 8 महीने से ये जो है बंद पड़ा है, डिस्कार्ड कर दिया है। तो उसने जब मेरे ये जो है पुराना वाला वीडियो देखा, उस वीडियो को देख के उसने मेरे को एज ए चैलेंज ये दिया है और बोला है अगर आप इसे ठीक कर देंगे तो आप इसे खुद रख लीजिए और खुद भी यूज कर सकते हैं। वैसे भी उसका किसी काम का नहीं है, वो नया वाला जो है परचेज कर चुका है। और इस आरओ वाटर प्यूरिफायर की जो है सर्विस करने के लिए जो भी पार्ट्स जो है अंदर में रिप्लेस करने वाला हूं, उसका ऑलरेडी मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूं। लेक्स प्योर के पार्ट हैं, जैसा मैं आपको फ्लैश करके दिखा रहा हूं। और साथ ही साथ अंदर जितने भी पार्ट्स लगे होते हैं उनकी किस तरीके से जो है वायरिंग करनी होती है, हर एक पार्ट का ऑर्डर जिसमें वाटर सर्कुलेशन होता है किस तरीके से रहता है, पूरा डिटेल ब्लॉक डायग्राम वीडियो बना चुका हूं। उस वीडियो को भी आप जरूर देख लीजिएगा। ऊपर आप देख सकते हैं गंदे निशान पड़े हुए हैं, अंदर भी यहाँ पे दिख रहे हैं बॉडी में। तो काफी यहाँ पे जो है साफ सफाई हमें करनी पड़ेगी। अंदर भी अगर आप देखें तो यहाँ पे अंदर गंदगी सी पड़ी हुई है, स्क्रूज वगैरह कुछ खोले पड़े हैं, अंदर से भी पूरा साफ करना पड़ेगा। वाटर टैंक भी इसका काफी गंदा होगा, अगर 7-8 महीने से जो है एक बार वो भी देख लेंगे। और यहाँ पे टैप वगैरह की कंडीशन वगैरह भी खराब है, इसको भी अगर जो है एक बार ठीक करना पड़ेगा, अदरवाइज वहाँ पे वाटर लीक होगा। साइड एंगल से जो है वो भी देख लेते हैं, बल्क हेड वगैरह भी। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे काफी गंदगी लगी है, तो इनको भी अंदर से पूरा साफ करेंगे स्ट्रॉ वाले क्लीनर से। स्क्रूज इसके मिसिंग है, तो यहाँ पे जो है मिसिंग स्क्रू होने की वजह से इसकी बॉडी जो है इस तरीके से खुली पड़ी है ऑलमोस्ट। तो हार्डवेयर दुकान से जो है इसके स्क्रूज भी जो है लाके इसकी फिटिंग करेंगे। अंदर भी गंदगी लगी है, पूरा जो है सेक्शन इसका साफ कर देंगे। तो यहाँ से जाता है पानी इनमें, यहाँ से जाता है इस तरफ, जो कि सबसे पहला है सेडिमेंट का पार्ट जो पीछे की तरफ लगा है। और अगर इस साइड देखें तो इस साइड से जो है सेडिमेंट से पानी बाहर निकलता है और जाता है एसवी में। अब एसवी की तरफ इस तरफ से जाएगा तो आप देखेंगे एसवी में भी कोई स्क्रू नहीं लगे हैं, सिर्फ नाच रहा है अंदर। इसको भी टाइट करेंगे। इस साइड से जो है एसवी की आउटपुट निकलती है और वो जाएगी पंप में पीछे की तरफ, पंप से निकलती है वापस और यहाँ से जाती है प्री कार्बन के इनकी तरफ। तो इसका फ्लो करेक्ट है, एरो सही है। इस साइड से निकलेगी, 2 पार्ट्स में स्प्लिट होती है। एक वाला पार्ट जो है नीचे जा रहा है यहाँ पे। अब यहाँ पे जो है यूएफ मेम्ब्रेन का जो है एरो है, फ्लो एकदम करेक्ट है। यहाँ से पाइप निकलती है और जाती है टीडीएस कंट्रोलर की तरफ। बंधा नहीं हुआ है, इसके स्क्रू खुले हैं। हो सकता है इस टीडीएस कंट्रोलर को बदला गया हो और लगाना भूल गए या सर्विस की हो तब भी लगाना भूल गए। तो इसी तरीके का जुगाड़ जो है मेरे को पसंद नहीं है, जब पैसे लेके भी लोग जो है काम ढंग से करते नहीं है। तो यहाँ से आएगी पाइप और जाएगी यूवी चैम्बर की तरफ। दूसरी प्री कार्बन की अगर आप पाइप देखेंगे तो यहाँ से जो है यू टर्न लेके दोबारा यूवी चैम्बर के अंदर ही जा रही है। आरओ मेम्ब्रेन जो है यहाँ पे जो पीछे लगा है उसे बाईपास कर रखा है। इस पाइप का कनेक्शन जो है असल में यहाँ पे होना चाहिए था, तो एक पोर्शन जाता आरओ मेम्ब्रेन में मीठा होने के लिए और फिर एग्जिट होता, मगर इसे किसी कारण से बाईपास करके, हो सकता है खराब हो गया हो या टीडीएस की वजह से, जो भी कारण है इसे खोल रखा है। इसीलिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रिजेक्ट पानी और जो मीठा पानी निकलेगा उसका कोई कनेक्शन नहीं है, सिर्फ जो है यूवी चैम्बर में से मिला दिया गया है। और अगर नीचे की तरफ भी देखेंगे तो इसका एफआर जो है नीचे खुला पड़ा हुआ है। और जो है लास्ट में जब आप देखेंगे यहाँ से यूवी चैम्बर से जो पानी फिल्टर होकर निकलेगा वो लास्ट बार जाएगा इस पोस्ट कार्बन में, जो कि जो है यहाँ से आउटपुट देके, इसका भी एरो करेक्ट है, सीधा चला जाएगा वाटर टैंक में। तो इसके जो है पार्ट्स के कनेक्शन सही हैं, मगर बस एक ही इशू मेरे को लगा, यहाँ पे जो है आरओ मेम्ब्रेन को बाईपास कर रखा है और कुछ स्क्रू वगैरह मिसिंग है। हालांकि अगर आप एक चीज यहाँ पे और नोटिस करेंगे, इनपुट पॉइंट की तरफ जो है एलपीएस भी गायब है। जो है फटाफट सारे के सारे पार्ट्स निकाल दूंगा, यहाँ से हटा दूंगा। यूवी चैम्बर मैंने सेफली साइड रख लिया है क्योंकि इसके अंदर ट्यूब होती है, आप भी ध्यान रखें अगर आप कभी ऐसा करें। बल्क हेड वगैरह की सफाई करनी पड़ेगी। अंदर और भी गंदगी है, वॉशर वगैरह अंदर पड़ी है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे खोलते समय मेरे को ये भी पता लगा कि ये भी क्लैंप जो है लटका ही हुआ था, इसको भी ढंग से कसेंगे। अंदर अच्छी बात मेरे को ये लगी कि इसमें कैंट की अभी भी ओरिजिनल मोटर है और कैंट की ओरिजिनल चौक है, मगर अगर आप यहाँ पे नोटिस करें ये डीसी टाइप है। यहाँ से इनपुट डीसी जाता है और इससे 4 वायर निकलती है जो कि यूवी ट्यूब में जाती है। तो अगर आप अभी तक नोटिस करें यहाँ पे कोई भी ऐसा जो है चौक वगैरह में जिसके अंदर बजर वगैरह लगा होता है, ऐसे कोई वायरिंग किसी जो है पार्ट में फिल्टर में नहीं जाती है जो ये डिटेक्ट कर सके कि फिल्टर अंदर से चौक है, इसीलिए आपको सर्विस करनी है। तो कंपनी यहाँ पे जो है थोड़ा बेवकूफ़ बनाती है, इस चीज़ से आप सावधान रहें। और जैसे कि मेरा शक था वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ
कि यहाँ पे जो है इस तरीके से आप देख सकते हैं, यहाँ पे 2 वायर्स को जो है शॉर्ट करके जो है एलपीएस को भी जो है यहाँ से रिमूव कर रखा है। तो अंदर आप जो है कंडीशन दिखाता हूँ आपको। अगर आप इसके अंदर देखें, इस तरीके से जो है मिट्टी वगैरह पड़ी हुई है, गंदगी पड़ी हुई है इसके अंदर। और बैक साइड से भी अगर इसकी कंडीशन एक बार देखें तो नीचे की साइड भी अगर आप देख सकते हैं, अगेन वॉशर वगैरह का जो है चीजें खुली पड़ी हैं, इनकी भी अंदर से बेस की काफी अच्छे से क्लीनिंग करनी पड़ेगी। अब वीडियो की लेंथ शॉर्ट रखने के लिए सारे के सारे जितने भी ये प्लास्टिक के पार्ट हैं इनको मैं अच्छे से साफ कर दूंगा। तो सारे के सारे पार्ट जो है अच्छे से मैंने जो है धो दिए हैं और सुखाने के लिए छोड़ दिए हैं। अब इन्हें जो है एक बार सूख जाएंगे, इस पर असेंबल करेंगे। बॉडी भी आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ हो गई है, एकदम जो है सारे के सारे दाग निकल गए हैं, अंदर से बिल्कुल साफ है, एकदम नीट एंड क्लीन है। सारे के सारे पुराने गंदे दाग जो है सारे के सारे जा चुके हैं। इसका ट्रांसपेरेंट वाला भी जो है पूरी तरह साफ कर दिया, हालांकि थोड़ा एजिंग इफेक्ट की वजह से हल्का सा इसका डार्क सा कलर हो गया है, मगर आप देख सकते हैं कोई भी इसमें पुराने अब दाग नहीं है। इसके जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स वाले पार्ट थे इनको भी मैंने बाहर से अच्छे से साफ कर दिया गीले कपड़े से। और इसका जो है वायरिंग का यहाँ पे जो है ट्रैक करके समझ में आता है क्लियरली कि यहाँ पे जो है एक बार सप्लाई अंदर आएगी तो यहाँ पे लगेगा फ्लोट स्विच, ये जाएगी एसवी को, ये जाएगी मोटर को, और ये वाला जो पार्ट है ये जाएगा एलपीएस को, और वो जाएगी चौक को। अब सारे के सारे पार्ट्स जो हैं ओवरनाइट अच्छे से सूख गए हैं, ड्राई हो गए हैं। सारे के सारे पार्ट्स मैंने एक जगह रख लिए हैं, मिसिंग स्क्रू वगैरह इंतजाम कर लिए हैं, फिटिंग लॉक्स हैं, एल्बो सारी हैं, सारे के सारे ऑर्डर लगा दिए, मोटर साफ है, हर चीज़ पूरी ड्राई है, फिल्टर्स रेडी हैं, सारे के सारे पार्ट्स रेडी हैं। अब जल्दी से जो है टाइम सेव करने के लिए से फटाफट इसमें फिट कर दूंगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं क्लैंप्स वगैरह वापिस लग गए हैं, एफआर लगा दिया है, ब्लू लाइन से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, रिजेक्ट वाटर जो बाहर जाएगा उसकी रिवर्स फायरिंग वगैरह पहले लगा दी है, बाद में लगाना मुश्किल होता है, हाथ पीछे पहुंचता नहीं है तो रिवर्स उसे भी लगा दिया है। इनपुट वाले में टी एल्बो लगा के जो है ऊपर जाएगा सेडिमेंट की तरफ और पीछे हिट करेगा हमारे एलपीएस में, वो मिसिंग था वो लगा दिया है। इस साइड भी अगर आप देखेंगे एसवी वगैरह भी जो था पहले फिक्स नहीं था तो मैंने स्क्रू लगा के इसे जो है फिट कर दिया है, यहाँ पे एकदम परफेक्टली लग गया नीचे। सारे के सारे कनेक्शन जो है वापस जोड़ दिए हैं जिस तरीके से थे। फिलहाल जो है एलपीएस का कनेक्शन किया नहीं है क्योंकि अब जो है इसके बाद हम चोक को टेस्ट करेंगे कि वीप वाली प्रॉब्लम क्यों आ रही है। तो यूवी ट्यूबलाइट को जो है मैंने यूवी चैम्बर से सेफली बाहर निकाल दिया है। कैसे निकाला है वो आने वाले वीडियो में बताऊंगा। ऐसा इसलिए क्योंकि बाहर निकालते ही मेरे को पता लग गया कि इसका जो है टाइम हो गया रिप्लेस करने का। दोनों साइड से ब्लैक हो गई है, फिलिप्स की ओरिजिनल है अगर आप यहाँ पे पढ़ पाएं, और अगर इसकी डेट भी देखें तो 16/10/19 है, मतलब 16 अक्टूबर 2019 की है। एक साल की लाइफ होती है, एक साल में चेंज करनी पड़ती है। तो आने वाली वीडियो में जब मैं इसे चेंज करूंगा तो सेपरेटली हम डिस्कस करेंगे। आजकल जो है यूवी ट्यूबलाइट की जो है एलईडी स्ट्रिप्स भी चली गई हैं, वो खरीद के डालनी चाहिए या आज भी ट्रेडिशनली जो यूवी वाली ट्यूबलाइट्स होती हैं वही लगानी चाहिए, सारा डिस्कशन करेंगे एक सेपरेट वीडियो में। अभी के लिए जो है ये काम कर जाएगी शायद, तो इसलिए आपको जो है टेस्टिंग के लिए जो है मैंने इस तरीके से यहाँ पे इनपुट वाली सप्लाई कनेक्शन दे दिया जैसा यहाँ पे मार्किंग में बता रखा था। और आउटपुट साइड से जो है 2 वायर जाएंगी, वो मैंने लगा दी है राइट साइड पे, और अगली 2 वायर जो है लेफ्ट साइड पे कनेक्ट कर दिया। और ट्यूब को जो है मैंने सिक्योर करने के लिए रबर बैंड से फिनल इस तरीके से लगा दिया है, अदरवाइज खुल के गिर सकती है, टूट सकती है। और इसको मैं सप्लाई से ऑन करूंगा और दूर खड़ा होकर ऑब्जर्व करूंगा कि ये ग्लो करके ऑन होती नहीं होती है। अगर ये खराब है तो इसका मतलब इसे रिप्लेस करना पड़ेगा। अगर ये जो है जल गई तो फिर टेक्निकल फॉल्ट कुछ और है तो उसको चेक करेंगे, मगर सेफ्टी का ध्यान रखना है। यूवी ट्यूबलाइट के सामने कभी भी आपने जो है सामने खड़ा नहीं होना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट ग्लो हो रही है। एक बार देख लेते हैं वीप आती नहीं आती। तो बिल्कुल भी वीप की आवाज जो है खत्म हो गई है। जैसा मैं आपको फ्लैश करके दिखा रहा हूं, मैंने ऑलरेडी अभी जो है ऑनलाइन पढ़ लिया है। इस वाली जो चौक में जो बर्जर है ये तभी जो है वीप करेगा अगर लैंप ओपन हो गया है या फेल हो गया है। तो लैंप जो है फेल नहीं हुआ है, मगर मेरा डाउट है कि इसके कोई कनेक्शन है या तो पीसीबी से या तो इस केबल से या तो लेफ्ट राइट वाले जॉइंट से, जिसकी वजह से जो है ये ओपन जो है उस समय जलती नहीं होगी, अंदर ग्लो करती नहीं होगी और ये वीप का साउंड करती है। कोई लूज कनेक्शन है, एक बार इसको उतार के चेक करके देखते हैं। तो ये वाले मेरे को ठीक लग रहे हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं लग रही है। इसके बाद केबल्स को जो है यहाँ वाले होल्डर वाले जॉइंट से एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये वाला भी मेरे को परफेक्ट लग रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे शेप इसकी खराब है तो इसकी पिन की होल्ड जो है थोड़ी खराब रहने वाली है। उतना भी परफेक्ट नहीं है मगर उतना खराब भी नहीं है। इसको देख लेते हैं कि क्या ये प्रॉब्लम कर रहा था। बिंगो, यहाँ पे पहली प्रॉब्लम मेरे को मिल गई। ये वाला जो है पिन जो है यहाँ से हट चुकी है या टूट चुकी है, इसीलिए इसकी होल्ड नहीं है। ये वाली एक पोटेंशियल जो है बिल्कुल प्रॉब्लम है। फाइनली ये है वो कल्प्रिट जो है इतने टाइम से जो है आरओ में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था। इन पिन शेप्स को दोबारा ढंग से बनाएंगे। तो ट्वीजर की मदद से जो है जितना मैं पिन शेप्स को जो है वापस ला सकता था उनकी ओरिजिनल शेप में लेके आ गया हूँ।
होप इससे काम बन जाएगा। अब जल्दी से इसे सोल्डर करके जो है वापस डाल दूंगा। तो इसके बॉक्स वाले पार्ट को भी जो है मैंने अच्छे से जो है साफ कर दिया है। अब इसके सोल्डर करने के बाद वापस इस तरीके से पिन लगा दिया। जिन भाइयों को ये समझ ना आया हो, इलेक्ट्रॉनिक की समझ रखने वाले को, कि एक पिन खराब होने से जो है ये बर्जर जो है ये वीप क्यों कर रहा था, तो जैसा अगर यहाँ पे अटेंशन पे करें, इस पूरे पिक्चर में सिर्फ एक ही चीज मिसिंग है जो आपको समझा देता हूँ। इस तरीके से अगर आप देखेंगे, चौक का जो है एक स्टार्टिंग पॉइंट है जो जाएगा पहले फिलामेंट में और वापस रिटर्न होके आएगा। फिर एक 471 पफ का जो है पिकोफैरेड का एक कैपेसिटर लगा, वहां से कनेक्टिविटी वापस घूम के जाएगी और जाएगी दूसरे साइड के राइट साइड के फिलामेंट में, और वहां से फिर पाथ घूम के वापस आएगा नीचे की तरफ एंडिंग पे। तो अगर इस टाइम पे कोई सा भी जो है लेफ्ट या राइट साइड का जो है अंदर से फिलामेंट टूटा होगा, तो जो है चौक जो है बजर अलार्म कर देगी कि ट्यूब जो है वो फ्यूज़ हो गई है। मगर हमारे केस में जो है ट्यूब जो है फ्यूज़ नहीं हुई थी, सिर्फ जो है उसकी पिन की कनेक्टिविटी एक की टूटी थी। तो अभी तक चौक को लग रहा था, बजर को बज के यहाँ पे जो है वो हमें इंडिकेट कर रहा था कि शायद आपकी जो है ये यूवीसी ट्यूब जो है खराब हो गई है। तो यूवी लैम्प की जो है प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद जो है सारे के सारे रिमेनिंग मैंने फिल्टर वाले पार्ट भी लगा दिए हैं। आप देख सकते हैं कितना इसका जो है साफ सुथरा अच्छा लुक बन गया है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। सारे के सारे कनेक्शन करने का जो तरीका है, जैसे मैंने ब्लॉक डायग्राम में समझाया था, वैसा ही किए गए हैं। अब आरओ को ऑन करने के बाद सबसे पहले आपको बता दूं कि प्रॉब्लम जो है वो वी वाली थोड़ी देर में वापस आ गई थी। मतलब जो है कनेक्टर को जैसे मैंने ठीक करके बनाया था, जैसे आपको फ्लैश करके दिखा रहा हूँ, उनकी शेप ठीक करने का कोई फायदा नहीं हुआ। एरर जो है इसमें प्रॉब्लम वी वाली फिर आ गई। तो मेरे को जो है इसका जो है तरीका फिर बदलना पड़ा। तो सेकंड मैंने थॉट सोचा कि क्यों ना जो है इसकी जो है प्लेटिंग खुद ही बना दूं। तो सेल के ऊपर जो इस तरीके से स्टील के जो प्लेट की कवर रहते हैं, इसकी पतली सी स्ट्रिप्स इस तरीके से काटी और खुद जो है इसकी पत्ती बनाने का ट्राई किया। मगर ये तरीका भी फेल है क्योंकि इसकी स्टील की इलास्टिसिटी बहुत कम है। एक बार पिचकने के बाद ये अपनी शेप में जो है वापस आ नहीं रही है। तो ये मटेरियल करेक्ट नहीं है। तो मैंने क्या किया, अब इनको जो है पूरी तरीके से यहाँ से निकाल के हटा दिया इनको, और उसके बाद जो है इसको जो है रैप करके कुछ इस तरीके से इसके गोल वाले टर्मिनल खुद बना दिए जिनमें होल रहेगा। अगर आपको मैं दिखाऊं यहाँ से, तो इस तरीके से होल इनमें रहेगा परफेक्टली। और जो है इन पे शोल्डर करके टाका मार के जो है यहाँ पे तार को इसको लगा दिया। इसकी गोलाई की मेजरमेंट लेने के लिए मैंने एक छोटी सी कील ले ली, जिससे मैंने एस्टिमेशन लगा लिया कि जो है पिन की थिकनेस और गोलाई की थिकनेस जो है इस नेल के बराबर रहनी चाहिए। तो उसके हिसाब से बनाए गए। और अगर मैं आपको इस साइड दिखाऊं, तो मैंने उनको बनाने के बाद जो है इंसुलेशन के लिए जो है ऊपर टेप भी लगा दी इस तरीके से। तो यहाँ पे सिर्फ अब जो है होल रहेगा, और जब मैंने प्लग करूंगा तो आपस में टच नहीं करेंगे। और जो है इन वालों को कैप्स को वापस लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर वैसे डायरेक्ट यहाँ पे अंदर लगा दूं, जैसे मैंने खोल के भी लगाया था, तो पानी कभी भी बाहर नहीं आएगा। क्योंकि जब पानी अंदर से आता है इसके अंदर, तो कभी भी वो इस यूवी ट्यूब को टच नहीं करता है। अंदर क्वार्ट्ज की एक अलग से ट्यूब रहती है, तो उसको टच करता है। तो पानी की कभी भी यहाँ पे बाहर निकलने वाला नहीं है। तो इस तरीके से मैंने टर्मिनल जो है वापस अंदर प्लग करके लगा दिए हैं। और इस तरफ भी अगर आपको दिखा दूं, तो परफेक्टली बिल्कुल एकदम टाइट स्नैप फिट है, एकदम कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अब जल्दी से जो है इसको आरओ को ऑन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं आरओ अब ऑन हो गया। अब देखते हैं वीप की प्रॉब्लम आती है या नहीं। तो देख लीजिए वीप की प्रॉब्लम नहीं आ रही है। और यूवी लाइट का ग्लो देख लेते हैं एक बार। तो किचन की लाइट मैंने बंद कर दिया, अंधेरा कर दिया, ताकि आप देख सकें। तो इस तरीके से जो है इसके अंदर यूवी जल रही है, इसलिए वीप नहीं आ रही है। अब नेक्स्ट चेक कर लेते हैं कहीं पे कोई लीकेज तो नहीं है। तो सारे जॉइंट्स को बहुत ध्यान से देखेंगे। आपने कम से कम जो है 2-3 बार जो है ऑब्जर्व करना है। ऐसा नहीं है कि एकदम से पानी निकल आएगा। अगर कोई जॉइंट बहुत ही लूज है तो एकदम से निकलेगा, अदरवाइज जो है थोड़े टाइम बाद जो है आपको बूंद बूंद देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे अभी नहीं दिख रही है। मैं ऐसे ही जो है इसको इंस्पेक्ट करूँगा, आपको भी बोलूँगा आप इंस्पेक्ट करें आपके केस में। अगर आपके केस में मान लीजिए कोई पाइप जो है ज़्यादा लूज हो जाए, तो आपको इमीडिएटली जो है करना ये है कि आप जो है पीछे से यह वाला वॉल्व बंद कर देंगे। उस वॉल्व को बंद करने से होगा ये कि पानी अंदर जाना बंद हो जाएगा। और आपको जैसे मैंने वीडियो में भी समझाया था, इसको ढंग से जो है पाइप को अंदर प्लग करके लगाएंगे, तो उसके बाद जो है वो प्रॉब्लम रुक जाएगी। तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। अगर कहीं से एक आध बूंद निकले भी, आप उसे जो है दोबारा प्लग करके ढंग से लगा सकते हैं। अब नीचे की साइड देखें तो आप देख सकते हैं बहुत धीरे से जो है ई के पास पानी जो है भरना फिल होना शुरू हो गया है। और यहाँ पे भी अगर आप देखें तो वेस्ट वाला पानी निकल रहा है। इसका अभी मैंने जो TDS वाली सेटिंग जो है वो सिर्फ क्वार्टर पे रखी है, 1/4 ही ओपन किया है। एक आरओ की जो है सर्विस करने के बाद, या फिर अगर आप नया भी कहीं लगाएं, आरओ का जो है TDS कैसे सेट करते हैं, इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। उसमें आपको जो है पूरा ढंग से समझाऊंगा कि आरओ का TDS कैसे सेट करना चाहिए। 10 मिनट हो चुके हैं, एकदम परफेक्टली जो है ये चल रहा है। कोई वीप वाली प्रॉब्लम नहीं है, किसी भी जॉइंट में कोई भी लीकेज नहीं है। एकदम परफेक्टली जो है इसकी जो है फाइन ट्यूनिंग हो चुकी है। होप आपने इस वीडियो से जो है सीखा होगा कि आप जो है किस तरीके से, अगर आपके भी कैंट के आरओ वाटर प्यूरीफायर में इस तरीके की प्रॉब्लम आए,
तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं जैसा मैंने आपको बताया। मगर मेरे केस में मैंने आपको बताया कि मेरी जो चौक थी वो पुरानी वाली थी। नए वाले में और भी कोई नए सिस्टम्स आ गए हैं। अगर मेरे पास जो है नेक्स्ट टाइम कोई नया आरओ आएगा जिसमें नई तरीके की चौक होगी या इसी तरीके की कोई सिमिलर प्रॉब्लम होगी मगर कोई ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सर्किट होगा, तो आपको जो है मैं उसे भी ठीक करके बताऊंगा। इसीलिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।